है कोटली नहीं खूबसूरत जाई है उसने सारे ना नज़ारा दिखाए ना बंदा एक ना हो गया जंगल बिच ना ये ऊपर वाटरफॉल ने ऊपर वाला एरिया है ये पानी नीचे जाना तो वालेकुम दोस्तों क्या हाल चाल मैं ठीक है उम्मीद करना तुम भी ठीक हो सो अज एक नवी वीडियो तुस आस्ते किन्नी आया मैं गुलपुर वाटरफॉल की आबशार जिसके आने उत्थे अस आए हाँ जो तुसा की दसा माड़ा ये दिल होना कि जी चीज़ सेंसे नहीं खूबसूरत जाई है कोटली नहीं खूबसूरत जाई है उसने सारे ना नज़ारा तुसों की कराया जाए ताकि लोगों की पता लगा कि सेंसा जी वैली है वादी है कितनी खूबसूरत ही तो नीचे जुल्ले हाँ तुसा की जी आबशार ही गुलपुर वाटरफॉल ही तुसा की दसने आई जाओ वैसे ये पौड़ियां तक ही ना काफ़ी दूर जाना पैना नीचे मिगी एक वाकया याद है मिगी एक वाकया याद है कि अस ना ग्राएं ना बंदा एक ना हो गया जंगलै बिच चिड़ै चढ़िया तो मुड़ी उसकी लेन ना वै वो आना या अल्लाह जी मैं ले जा तो मैं कार जी बकरा न्याज देसा चलो औखा सौखा ले गया मुड़ी ते लेकिन कार है ते आना ना यार चिड़ा चढ़ूं ना बकरा न्याज सकूं वो गल ही तू थल्ले ढली ते जासा लेकिन उपर चढ़ने बड़ा मसला सी असा नीचे पहुंची आया लेकिन हम असा तकने कि रास्ता कड़ा है जरा उसे तोड़ जाए ये वो खूबसूरत अब सारी गुलपुर में जिसकी तकने से लोग बड़े दूरों दूरों इसमें ये तुसा की कोलो जुली का दसने असा नाल नाल रास्ता तलाश करने कि किस तरह जाया जाए उत्थे नाल नाल अच्छो हाँ हमारे बराबर पीछे ये गुलपुर वाली वाटरफॉल है ये पीछे जो सारा नज़ारा है ना ये वाला ये दरिया पुल फूकना है सारा ये पिछला सारा नज़ारा दरिया पुल
ऊपर वाटरफॉल है ऊपर वाला एरिया ये पानी नीचे जाना तो वाटरफॉल बन ये बड़ा खूबसूरत नज़ारा अगर सो नीचे अच्छो वाटरफॉल तक ने थी ये जगह भी लाजमी तको ये खूबसूरत जगह है ये क्या सिरे पर ये जड़ा पड़ाट है ये पुलिस जी बनती उसने बुने पासों यह पानी जरा जाना वो नीचे देना तो वो फिर आबशार बननी वाटरफॉल बिल्कुल वाटरफॉल ने ऊपर आई है और नीचे पानी देना पाया एक साइड पर उसको भी होते दसा ये बहुत ऊंचाई ऊपर आ नीचे पानी देना पाया तो असा बिल्कुल इसने टॉप उपर इधर इस साइड पर यह पानी सारा इतना पाया ये सारा गठा ना इसको नीचे जाना है वाटरफॉल ये अगे सारा एरिया जड़ा है ये ड्राईपुंछ ऊपर ये एरिया सारा गुजर रहा है ऐसे ऊपर वाटरफॉल चश्मा है मैं नाल उसको पानी पी सकता नाल पूछा कि आबे चश्मा ही दस लोग पानी खाने ऐसा पानी पीने चलिए और ज़्यादातर लोग पानी पीते जाना ठंडी जगह ही है थोड़ी मैं रास्ता ये पार सामने सारा जड़ा गुलपुला ड्राईपुंछ हो गया वो पार सामने नीचे जी वो वाटरफॉल जिसमें तो उन्होंने आएगा